अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वेलकम टू आवर चैनल बट्टी ऑफिशियल। आज हम आपको बताएंगे कि स्वात और उसके गिरदनवा में जल्दे के झटके महसूस किए गए हैं। मजीद तफसीलात से आपको जरूर आगाह किया जाएगा, लेकिन उससे पहले जो हमारे चैनल पर नए हैं, हमारे चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब और साथ में लगे घंटे के बटन को दबाकर ऑल को सेलेक्ट कर लीजिए ताकि आपको हमारी आने वाली सभी वीडियोस मिलती रहे। स्वात मंगूरा शहर और उसके गिरदोनवा में जलजले के झटके महसूस किए गए हैं, ताहम कोई जानी नुकसान नहीं हुआ है। एक्सप्रेस न्यूज के मुताबिक स्वात और इसके गिरदोनवा में जलजले के झटके महसूस किए गए, जिसके बाइस लोग खौफजदा होकर घरों से बाहर निकल आए, ताहम कोई जानी नुकसान नहीं हुआ। जलजले की शिद्दत 4.8 रिकॉर्ड की गई है। इंशाल्लाह मजीद आप तक इस तरह की वीडियोस पहुंचाते रहेंगे। इजाजत दीजिए, शुक्रिया।